नमस्कार, मैं रुपेश आप सभी का स्वागत करता हूं टेक्नोलॉजी गुरु में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं प्रॉब्लम के बारे में। कई लोगों का ऐसा देखा गया है, ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि उनका कॉल का साउंड नहीं आता, मैसेज का साउंड नहीं आता, या फिर कोई भी नोटिफिकेशन उनके फ़ोन पे आता है तो उसका साउंड नहीं आता। तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, एक फ़ोन में सेटिंग है डू नॉट डिस्टर्ब का। अगर आपके फ़ोन में वो सेटिंग ऑन हो गया है डू नॉट डिस्टर्ब का, तो आपके फ़ोन में क्या है, कॉल का वॉइस नहीं आएगा, मैसेज का वॉइस नहीं आएगा, या फिर कोई और नोटिफिकेशन आता है उसका वॉइस आपको नहीं मिल पाएगा, या फिर आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है उसका जो परफॉर्मेंस है वो स्टॉप हो जाएगा, वो बैकग्राउंड से भी रुक जाएंगे और उसका जो नोटिफिकेशन है वो भी आपके फ़ोन पे नहीं आएगा। अगर आप इस सेटिंग को बंद करना चाहते हैं तो मैं इस सेटिंग को बंद करके आपको इस वीडियो में दिखा दे रहा हूँ। अगर आप इस सेटिंग का यूज़ करना चाहते हैं तो आप भी किस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें उसमें है डू नॉट डिस्टर्ब में, मैं सारा चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दूंगा इस वीडियो में। आप देखिए किस तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ। अगर ये सेटिंग ऑन है तो आप ऑफ कर सकते हैं, अगर आपको यूज़ है तो आप इसको ऑन भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। दोस्तों, आपको सेटिंग्स मेन्यू ओपन करना है। सेटिंग मेन्यू ओपन होने के बाद आपको नोटिफिकेशंस बटन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा एक ऑप्शन नीचे डू नॉट डिस्टर्ब का। इस मेन्यू को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो सबसे टॉप में ही आप देख रहे हैं डू नॉट डिस्टर्ब मेन्यू का एक बटन है। अगर वो ऑन है तो इसका मतलब ये है कि आपके फ़ोन में जो कोई भी मैसेज कॉल है उसका नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आएंगे। यहाँ आप नीचे देख भी रहे होंगे, सारा डिटेल्स आपको दिख जाएगा कि आप किस तरीके से इसको यूज़ करना चाहते हैं। आप चाहे तो यहाँ से शेड्यूल भी कर सकते हैं, जो आप प्लस ऐड शेड्यूल का ऑप्शन है वहाँ से आप शेड्यूल भी कर सकते हैं। और अगर इसको आप ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे फॉर हाउ लॉन्ग, कितने समय के लिए आप इसको यूज़ करना चाहते हैं। यहाँ से आप इसे मेन्यू को ओपन करके आप अनटिल यू टर्न ऑफ, यहाँ तक आप जब तक इसको बंद नहीं करेंगे तब तक ये चलता रहेगा, आप वैसा करना चाहते हैं। अगर इस बटन को सेलेक्ट करते हैं तो 1 घंटे के लिए ऑन होगा आपका डू नॉट डिस्टर्ब, उसके बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अगर मान लेते हैं आप 1 घंटे के लिए कहीं भी पढ़ाई करना चाहते हैं, आप डिस्टर्ब नहीं होना चाहते हैं, तो 1 घंटे सेलेक्ट कर लीजिए। इस टाइम को आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितना कम ज़्यादा आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। या फिर आस्क एवरी टाइम है, हमेशा आप कितने समय के लिए लगाए वैसा आपसे ये क्वेश्चन आए आपके सामने, ऐसा ऑप्शन खुले तो आप नीचे वाला सेलेक्ट करें। इस तरीके से ये आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप अपने फ़ोन में चेक कर लीजिए कहीं आपके फ़ोन का डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है। आप इसे ऑन रखना चाहें तो ऑन रख सकते हैं, ऑफ रखना चाहे ऑफ रख सकते हैं। अगर आप सिंपली इसको ढूंढना चाहते हैं, जैसे कोई अदर ब्रांड है वहाँ आपको इस तरीके से सेटिंग मेन्यू नहीं मिल रहा है, तो आपको सिंपली सर्च मेन्यू पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे आप ऐसा टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को ये मेन्यू मिल जाएगा। आप यहाँ से डायरेक्टली इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। या फिर थर्ड ऑप्शन ये है कि आपको नोटिफिकेशन पैनल में भी ये मेन्यू देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं डू नॉट डिस्टर्ब का एक बटन है, यहाँ से या आप चेक कर लीजिए ये ऑन तो नहीं है। अगर ऑन है तो आप ऑफ कर लीजिए, अगर आपको ज़रूरत नहीं है। अगर ज़रूरत है तो आप इसे ऑन रहने दें। तो ये था डू नॉट डिस्टर्ब का सारा प्रोसेस। आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय शुभ हो।